अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, कैसे हाल है। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद रमज़ान पोलाइट थिंक चैनल के साथ। आज हम विज़िट करेंगे अपने गार्डन का और आज बारिश भी हो रही है, तो उसके दौरान हमने सोचा क्यों ना आज जो है वो बारिश के दौरान गार्डन का विज़िट किया जाए और चेक किया जाए कि कौन सी चीज़ जो है वो अपनी बेहतर तरीके से ग्रो कर रही है। तो स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के बटन पर प्रेस कीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो की अपडेट आपको बर वक्त मिलती रहे। तो आइए चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। व्यूअर्स, ये कल ही मैंने वीडियो आपके साथ शेयर की है टमाटो की, जो कि मैंने लगाए थे। ये सब जो हैं वो बेहतर तरीके से खड़े हो गए हैं। पुदीना भी अच्छा ग्रो कर रहा है और ये गाजर के पौधे हैं और ये कुछ जो मैंने साग के बीज के लिए मैंने पौधे छोड़े थे और वो भी अच्छे तरीके से ग्रो कर रहे हैं। और ये लहसुन भी जो है हमारा अच्छे तरीके से ग्रो कर रहा है। और ये हमारे हैं गोभी के पौधे जो कि अच्छे तरीके से बढ़ रहे हैं। और ये जो है वो लेमन का पौधा है और अभी कुछ दिनों के बाद इस पे बहार आएगी, तो बहार के ज़रिए से ये और अच्छे तरीके से बढ़ेंगे। और ये हम जामुन का पौधा है। वीवर्स, ये हैं हमारे प्याज के पौधे जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो कर रहे हैं। कुछ ही दिन पहले मैंने इसकी भी वीडियो आपके साथ शेयर की थी, तो ये भी जो है वो अच्छे तरीके से ग्रो कर रहे हैं। ये आप देख भी सकते हैं। वीवर्स, ये है हमारा कोरिएंडर जो कि हार्वेस्टिंग के काबिल हो चुका है और ये बहुत ही अच्छी हर्ब है। ये देखें करीब से, और बारिश के कतरे इनके ऊपर पड़े हुए हैं। और वीवर्स, ये हैं हमारे कुछ छोटे सूरजमुखी के प्लांट जो हमने लगाए थे, वो भी अच्छे तरीके से ग्रो कर रहे हैं। और ये कुछ ही दिनों बाद जब बहार आएगी तो इन पे फूल खिलेंगे। वो बहुत ही खूबसूरत किस्म के फूल होते हैं, छोटे छोटे। वीवर्स, ये हैं हमारे टमाटर के प्लांट जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो कर रहे हैं, जो कि मैंने नवंबर में लगाए थे और अब ये तकरीबन इनके फूल निकलना शुरू हो चुके हैं और ये बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। ये देखें, ये फूल भी इन पे निकल चुके हैं। ये कुछ दिनों के बाद टमाटर में कन्वर्ट हो जाएंगे। वीवर्स, ये हैं हमारे साग के प्लांट और बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो कर रहे हैं और ये तकरीबन हार्वेस्टिंग के काबिल हो चुके हैं। और साग जो है वो गांव के लोगों की बहुत ही फेवरेट डिश है। तो ये हम 1-2 दिन के बाद इसकी हार्वेस्टिंग करेंगे। तो आज बारिश हो रही है, चूँकि हार्वेस्टिंग नहीं कर सकते, तो इसलिए जो है ना 1-2 दिन के बाद हम इसकी हार्वेस्टिंग करेंगे। वीवर्स, ये हैं हमारे बाथू के प्लांट जिसको इंग्लिश में चिनोपोडियम एल्बम कहते हैं और ये भी बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहे हैं और ये भी मैंने नवंबर में लगाए थे। वीवर्स, ये था हमारा विज़िट ड्यूरिंग रेन। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर दीजिएगा और फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।